अनजान शिपर की बुकिंग लेने में आप कतराते हैं, क्योंकि बाद में वो पेमेंट के पीछे भगाते हैं। आपको जरूरत है अपने ट्रक या लॉरी के लिए सिर्फ भरोसेमंद बुकिंग्स की, जो मिले सिर्फ वाहक पे। इंडिया का सबसे भरोसेमंद ट्रांसपोर्ट मार्केटप्लेस। अपने ट्रकों की बुकिंग करें सिर्फ वेरीफाइड शिपर्स के साथ, जिनकी प्रोफाइल, रेटिंग और रिव्यूज देखकर ही बुकिंग लें, पूरे भरोसे के साथ। वाहक पे पाएं सेफ और प्राइवेट बिडिंग और सुरक्षित ऑनलाइन पेमेंट की सुविधा बिना किसी कमीशन के। वाहक, ट्रांसपोर्ट बिजनेस की फास्ट लेन। अभी ऐप डाउनलोड करें।